कहाँ जा रहे हो? हमें देर हो रही है। क्या है? अगर इस लड़की की जगह तुम्हारी लड़की पड़ी होती तो क्या बोलते ऐसा? आज घर जरा देर से पहुंचोगे तो जान नहीं निकल जाएगी तुम्हारी, और इसको अगर देर हो गई तो मर जाएगी बेचारी। किशन जल्दी ले अस्पताल। गाड़ी स्लो क्यों कर दी? सिग्नल है। अरे तोड़ दे सारे सिग्नल। ये बस नहीं है, ये बगैर सायरन की एम्बुलेंस है। निकाल।